हेलो एवरीवन, वेलकम टू निटिंग नाइफ क्रोशे पैराडाइज। फ्रेंड्स, आज का जो ये हमारा पैटर्न है बहुत सिंपल पैटर्न है और ये स्पेशली जेंट्स जो स्वेटर्स होते हैं उसके लिए बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे और भी प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल है। इसके लिए हमने 12 के मल्टीपल में फंदे लेने हैं प्लस 2 फंदे हमने एक्स्ट्रा लेने हैं 12 के मल्टीपल में और 2 स्टिचेस हम एक्स्ट्रा लेंगे। तो देखिए, जो हमारी फर्स्ट रो है उसके हमने सारे फंदों को सीधा बुनना है। तो ये रो हम पूरी सीधी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, रो हमने 1 जो है सीधी बुन ली है। रो 2 जो है रॉन्ग साइड है, इसके हमने सारे फंदों को उल्टा बुन लेना है। तो ये हम पूरी रो जो है उल्टी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिएगा, रो 2 हमने कंप्लीट कर ली है। रो 3 को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। फर्स्ट स्टिच को हमने स्लिप कर लिया, ये एज स्टिच है हमारा। अब जो अगले ये 4 फंदे हैं, इनमें से पीछे वाले 2 फंदों को हमने राइट को ट्विस्ट करना है। देखिए कैसे करेंगे। पहले हमने इन चारों फंदों को राइट नीडल पर लेना है इस तरह से। अब जो पीछे वाले 2 फंदे हैं राइट नीडल के, उनको वापस लेफ्ट नीडल पर लेकर और इन फंदों को आगे लेकर आएंगे ऐसे। अब पहले इन फंदों को बुन लेंगे सीधा 1 2, फिर पीछे वाले फंदों को बुन लेंगे सीधा 1 और 2। तो ये हमने 2 फंदों को जो है राइट को ट्विस्ट कर लिया। अब बीच के 4 फंदे हैं उन्हें सीधा बुनेंगे 1 2 3 एंड 4। अब लास्ट में फिर से 4 फंदे हैं। जो ये 2 फंदे हैं इन्हें हमने अब लेफ्ट की ओर ट्विस्ट करना है। देखिए कैसे करेंगे। पहले इन चारों फंदों को राइट नीडल पर लेंगे। अब जिन्हें हमने लेफ्ट को ट्विस्ट करना है, देखिए इस तरह से लेफ्ट नीडल पर लिया और पीछे वाले फंदों को आराम से उतार कर वापस राइट नीडल पर इस तरह से ले लिया। अब हमने पहले पीछे वाले फंदों को बुन लेना है सीधा 1 2, फिर आगे वाले फंदों को बुन लेंगे सीधा 1 एंड 2। तो ऐसे हमने इन 2 फंदों को लेफ्ट की ओर ट्विस्ट कर लिया है। लास्ट में हमारा हेड स्टिच है। तो ये जो बीच के 12 फंदे हैं इन्हें हमने बार बार रिपीट करते जाना है। अब हमने नेक्स्ट रो जो है रो 4, उसमें सारे फंदों को उल्टा बुन लेना है। तो ये रो हम उल्टी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने रो उल्टी बुनकर कंप्लीट कर ली है। नेक्स्ट रो जो है उसमें हमने सब फंदों को सीधे बुन लेना है। तो ये वाली रो हम सीधी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, हमने रो 6 को जो है 5th को जो है वो सीधे बुन लिया। अब रो 6 को हमने सारे फंदे उल्टा बुनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो ये रो 6 हम उल्टी बुन लेंगे। रो 6 को हमने उल्टा बुन लिया। अब 7th रो को फिर से ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा जो है ये तो स्लिप कर लिया हमने, एज स्टिच है। अब हमने रो 3 की तरह बुनना है, लेकिन इस बार हम थोड़ा सा चेंज करेंगे। देखिए, पहले हमने एक फंदा स्लिप करने के बाद ट्विस्टिंग की थी। इस बार हम पहले 2 फंदे सीधे बुन लेंगे। 2 फंदे सीधे बुनने के बाद हमने ट्विस्ट करना है, लेकिन पहले हमने राइट को ट्विस्ट किया था, इस बार हम पहले लेफ्ट को ट्विस्ट करेंगे। देखिए, पीछे वाले फंदों को आगे लेकर आएंगे और आगे वाले फंदों को पीछे ले जाएंगे इस तरह से। अब पहले इन फंदों को बुन लेंगे 1 2, फिर इन फंदों को बुन लेंगे 1 2। अब क्योंकि हमने 2 फंदे पहले ही बुन लिए हैं, तो हमारे इस बार बीच में जो पहले 4 फंदे आए थे इस बार वो नहीं आएंगे। यहाँ हमने लेफ्ट को ट्विस्ट किया, अब साथ ही में हम राइट को भी ट्विस्ट कर लेंगे। ये देखिए, तो हमने ट्विस्टिंग को अब शिफ्ट कर दिया है। पहले हमने राइट को ट्विस्ट किया था और लेफ्ट को किया था। इस बार हमने पहले लेफ्ट को किया फिर राइट को कर दिया और इस बार बीच में हमारे फंदों का गैप नहीं आएगा। वो फंदे हमारे साइड्स में आ जाएंगे 2-2।
ये देखिए। अब फिर लास्ट में 2 फंदे। तो ये हमने जो है वन फर्स्ट जो है हमारा, इसको तो हम स्लिप करेंगे। ये फंदे हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। लास्ट में हमारा फिर एज स्टिच रहेगा जिसे हमने उल्टा बुन लेना है। तो ये हमारा पैटर्न है फ्रेंड्स। अब हम एक रो उल्टी बुनेंगे, उसके बाद हम रो 1 से स्टार्ट करेंगे। ये हमारी 8th रो है जिसे हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए रो 8 को हमने उल्टा बुन लिया है। तो अब हमने रो 1 to 8 जो है उसको बार बार रिपीट करना है। और इस तरफ को भी हमने, जो ये हमारा फंदा है सेकंड वाला, फर्स्ट तो हमने स्लिप किया था, सेकंड से लेकर यहाँ तक जो है ये 12 फंदे जो है बार बार रिपीट करना है। तो देखिए कुछ रोज बनाकर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से बनता है। ये देखिएगा फ्रेंड्स, ये मैंने बार बार रिपीट किया है इन स्टिचेस को और इन रोज को। तो ये इस तरह से बनता जाएगा और आप इसे किसी भी स्वेटर में डालेंगे, बिल्कुल रेडीमेड स्वेटर का लुक देगा। आप इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस टाइम। बाय बाय, टेक केयर।